तुस मेरा यूट्यूब चैनल तो मिलते हैं एक नवे व्लॉग नाल। ते अगर तुस मेरे चैनल से नवे आओ तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मेरी नवी वीडियो तुम मिल जाना। तो सारे को मौसम जो है अज 3 तो 4 दिन ठीक है, धुंध बहुत ज़्यादा है। तो बाहर का मौसम मैं तुम कहना बाहर बहुत ठंड है। तो पिंडी जो मौसम है हालांकि उत्थे ठंडा होना चाहिए, उत्थे इसका मौसम यानी कि नॉर्मल है क्योंकि उत्तर धुप्पा निकलने पर इस वक्त ही पिंडी धुप है। तो सारे को उत्थे जो है मौसम बहुत ठंडा है, यानी कि शदीद धुंध रही, सारी रात धुंध रही। तो हूँ भी दिन टाइम ही इस वक्त भी धुंध आई, लेकिन हूँ थोड़ी ही कम थी गई, लेकिन धुप का ना निशान ही कोनी। तो व्यूअर्स टाइम थी गया 12। तो चूँकि अज मेरी वापसी भी है, मैं बदले ट्रेन वापस वैसा। तो मैं बस 2 बजे मेरी ट्रेन पहुँच गई, 2-2:30 बजे। तो हूँ मैं निकलने लगा, तैयारी करना पाया। तो बस नाल अज का व्लॉग जारी रखा। धुंध चेक करो, ये हूँ बिल्कुल आसमान ते चाई गई है। तो जिस वक्त शाम थी होने लगी ना होर, क्योंकि हूँ 1 बजे का टाइम है, 5 बजे दोबारा तले आने लग वैसी। तो ये सारी यानी कि धुंध थी वैसी। हूँ देखो मौसम बिल्कुल हूँ यानी कि धुंध है सही, ये हूँ ज़मीन ते कोनी, ये बिल्कुल आसमान ते है। तो कितना ठंडा मौसम है ये तुस महसूस करो भाई। ये हूँ देखो ये धुंध है सारी, ये बदल नहीं, ये सारी धुंध है। तो जिस वक्त शाम थी होने लगी तो वाले दे टाइम तो शाम के टाइम ये बात बहुत ज़्यादा थी वैसी। फाइनली व्यूअर्स मैं तैयार थी चुका। तो मैं धा धो के बाहर ठंड बहुत ज़्यादा है, यकीन करो कि बहुत ज़्यादा ठंड है। अज तो मैं जी धुंध दिखाई मौसम तो ठंडे पे। तो पिंडी आ लियो बस हूँ मैं निकलने लगा। तो आंदा पे शफीक भाई तुसा भी याद है एक छुट्टी कर, एक छुट्टी ना कर, तुस आदे एक ही ना कर, तो मैं एक ही की। अच्छा तो इस वजह मैं हूँ प्रोग्राम बढ़ा के वापसी का इंशाल्लाह मैं तैयारी करा। तो अज ठंड बहुत ज़्यादा है, पतली जैकेट पाउंड भी आई, मैं मोटी जैकेट पाई है, ठीक नहीं किया। तो चूँकि बाहर तुम पता ट्रेन के वैसे भी ठंड ज़्यादा लगी है। तो इंशाल्लाह व्यूअर्स मैं तैयार थी चुका। तो बस घंटे के मैं निकलने लगा क्योंकि हूँ टाइम थी गया 1:30 बजे का। गड्डी सारी तकरीबन 2 तो बाद आँदी 2:15 या 2:30 बजे। तो इंशाल्लाह मैं हूँ तैयार हाँ, ओके हाँ। तो बस निकलने लगा। तो रास्ते जिथे मौका मिलता रहा नाल वीडियो बनाते रहा क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है। इस वजह तू हो सकता है या तो पहुँच के बनावा या रास्ते भी तुम थोड़ा बहुत सफ़र दिन नाल रखा सा, क्योंकि मैं सफ़र जो बनाना मिला तो बस अपने व्यूअर्स नाल जरूर लिखना। तो व्यूअर्स बस हम निकलने लगा तो मिलते हैं बाद। ये मेरा छोटा जहा बैग है, ये मैं राती तैयार कर रखा है क्योंकि सामान जरा है ना एंड टाइम बंदा भूल वैंदा है। ये हूँ चार्जर है, इसमें मैं चार्जिंग की है। तो चार्जर तो बगैर तुम पता है गुजारा नहीं थींदा। तो चार्जर अगर भूल गया तो वह तुम पता है चार्जर होर मोबाइल आना मैं लेंदा ना आंदा क्योंकि इसकी जी पेन होती है ना वो जल्दी खराब थी जाती। इस वास्ते मैं कोशिश करना अपने मोबाइल में अपना चार्जर ही लेना। खुशबू मैं मंगाई है, ये सऊदी चु आई है। तो इतनी ज़बरदस्त खुशबू है, इसका नाम है अल-फारिस। तो ये अगर मैं एक दफ़ा लावा तो 3 तो 4 डाड़े इसकी खुशबू यानी कि कपड़ा चू वहदी भी नहीं, इतनी ज़बरदस्त है। 3-4 डाड़े तक ये मुसलसल रांदी है। तो इतनी हल्की तो बड़ी ज़बरदस्त खुशबू है। तो ये मैं इसमें एक दफ़ा मैं ला छोड़िए ना, ये हूँ 3 तो 4 डाड़े ये खुशबू आंदी रही थी बहुत हल्की। अल-फारिस ये सऊदी चू बिल्कुल खालिस तरीन। ये मैं मंगाए हैं 4 शीशियाँ। तो हूँ एंड चलता पे एंड ये थोड़ी बच गई। फाइनली व्यूअर्स मैं बस निकलने लगा। तो बैग शैग थैला शैला चाह के ऑन आंदा पे मैं आके मैं छोड़ा क्योंकि हूँ 10 मिनट 15 मिनट आ गए गड्डी चूँ। तो बस इंशाल्लाह हूँ निकलते हैं। असफर साहब भी पिछू पहुँच आए कि मैंने मैं हाँ अज तो साइकिल सीखी मैंने, अज मोटरसाइकिल स्कूल किधर मैं उधर भी ये टाइम आई असफर वहदा पे व्यूअर्स। तो इशारा दे पिछी दो देखो बाज बजरा मिला ठंड बहुत ज़्यादा ही। मेरे आपने मोटरसाइकिल है ना, मैं मतलब ड्यूटी दे आप तो मैं किससे बड़ा लेखा बच्चा है भाई। व्यूअर्स ठंड के साइकिल तो रहना पैसा स्कूल मोटरसाइकिल किधर वो साइकिल सीखा है सारे ओए ख्याल नाल पार करें रोड नू, ख्याल नाल तले ला के पार करें। रुके चल आराम नाल चल देख के शाबाश चल हम चल। स्टेशन पे पहुँचा यहाँ तो अजी गड्डी को नहीं आई, टाइम करीब है लेकिन ये सारा एक खूबसूरत स्टेशन यहाँ पीछे इस पास खड़ा है अजी गड्डी को नहीं आई।
तो मेरी आवाज़ आनी चाहिए नहीं, लेकिन तो इंजॉय करना ना, इंजॉय की रखो। गड्डी का शोर बहुत है, इस वजह से पता नहीं तो आवाज़ आनी चाहिए लेकिन ये सफ़र में नाल इंजॉय की रखो। ठंड बहुत ज़्यादा है, इतनी ठंड है ये। फाइनली व्यूवर्स मैं पिंडी पहुँच आया, तो पिंडी आके तो मैं अद्धी ड्यूटी भी की बैठा। तो मेन मकसद तो दसाउण दा है भी मैं राती आया तो ठंड ज़्यादा आई तो टाइम बहुत ज़्यादा ठीक है, इस वजह तो मैं राती एंड नहीं किया विलाग दा। तो मैं कि चलो हुण अपना विलाग दा एंड करा, क्योंकि मैं इस वक्त ड्यूटी ते आया। ड्यूटी मैं अद्धी गुजार के तो ब्रेक टाइम बैठा, हुण धुप लवेंदा पिया। तो मैं घर फोन किया सारे कोलू, यानी कि उस वक्त भी उत्थे धुंध है। तो इस वक्त जो मैं इत्थे बैठा, इत्थे बेहतरीन मौसम है, VIP मौसम है, धुप निकली है। पिछे मैं तुहानू दिखावां, ये तुम चेक करो कि यानी कि धुप बड़ी ज़बरदस्त है। तो मैं धुप इत्थे इंजॉय करना पाया, तो यानी कि सही धुप निकली हुई है। तो मैं घर जो राबता किया हूँ उत्थे इस वक्त भी धुंध है। तो मज़े की गल मैं तुहानू दसावां कि 2024 का जोड़ा सूरज है, साडा पहले साल का पहला सूरज मियाँ वाली दे विच कोई नहीं निकला, लेकिन इत्थे माशाअल्लाह बिल्कुल धुप है। तुसां चेक करो पिछे सारी धुप है। तो यानी कि लोग वगैरह सारी शापां जिहड़ियां हैं वो बंद थी चुकी हैं। तो लोग घरां दे विच गए, ब्रेक टाइम है, घरां दे विच वेंदे, आस पास कैंटीनां दे वेंदे। तो मैं भी गया, मैं खाना खादा तो मैं वापस आ गया, इस वजह तो कि मैं थोड़ा जिहा धुप दे विच इंजॉय करे सां। तो चूँकि मैं राती अपने व्लॉग दा एंड नहीं किया, इस वजह तो कि ठंड भी आई, तो समान ही मेरे को आई, मैं सीधा घर लै गया। टाइम कौन है, बस सवेरे यानी कि ड्यूटी 7 बजे आना पौंदा है। 7 बजे मैं ड्यूटी ते आया, हुण ब्रेक की है। तो ब्रेक टाइम मैं यानी कि खाना शाना खादा है, तो हुण आया बैठा धुप ते। तो मैं कि चलो मैं अपने व्लॉग दा एंड करा। तो ये वीडियो मैं अज अपलोड करे सां, यानी एक दिन बाद। सच ये भी तुम दसावां चा कि मेरा व्लॉग क्यों यानी कि लेट थी वेंदा। लेट थी होने की वजह है कि मैं जॉब करना रेलवे दे। तो तुहानू पता है रेलवे दा पाकिस्तान दा ये शॉप है साडी, जिहदे असां गड्डियां शड्डियां तैयार करने, यानी कोचां तैयार करने। तो तुहानू पता है पाकिस्तान रेलवे, अल्लाह ताला पहले दुआ करो कि इसनू कामयाब करे, इसनू बेहतर तो बेहतर यानी कि तरक्कियाँ मिलन। तो चूँकि सारा जो रेलवे है इस दी जी है ना गरीबां दी ये एक जहाज़ है, सवारी ऐसी आरामदेह सवारी गरीबां अमीरां वास्ते लोग ये सफ़र करेंदा है, तो बहुत आरामदेह सफ़र है। तो दुआ करो अल्लाह ताला इसनू भी कामयाबियां ते तरक्कियां देवे। तो ये नाल व्यूवर्स अज दा व्लॉग करने ख़त्म। अगर तुम मेरे चैनल पर नवे आओ, सबसक्राइब नहीं किया, जल्दी सबसक्राइब करो ताकि तुहानू मज़ीद वीडियो भी मेरी मिलियां रहन। अपना बहुत ख्याल रखा है। अल्लाह हाफिज़।